आपण केबे ना केबे अनुभव करिथिबे हठात निद भांगिबा परे शरीर हलचल होई न थाए। कथा कहबाकू चेष्टा कले भी मुह खोले नाही। एहा परे मनरे डर आसे। तेबे भूत प्रभावरू एमिति हुए बोली कहंती, किंतु एही अवस्था को निद्रा पक्षाघात बा स्लीप पैरालिसिस डाक्तर कहिथांती। डाक्तरଙ୍କ अनुसार स्लीप पैरालिसिस एपरि एक अवस्था जेउथिरे मस्तिष्क सक्रिय थाए किंतु शरीर निष्क्रिय होई जाय थाए। एही कारणरू निदरू उठिबा परे जणे व्यक्ति किछि समय चल प्रचल किंबा कथावार्ता करबाकू समर्थ हुए नाही। 2 मिनिट रे एहा आपे आपे ठीक होई जाय। साधारणतः निद्रा अभाव, अनिद्रा, शोइबारे अनियमितता, चिंता एवं भूल पोज रे शोइबा कारणरू स्लीप पैरालिसिस हुए। निद्रा पक्षाघात कोनोसी गुरुतर स्वास्थ्य समस्या नुहे। यह जेकोसी व्यक्ति सह होई पारे। आम शरीर गभीर आराम अवस्था को चली जाए, जहां रैपिड आई मूवमेंट स्लीप कहती। ए अवस्था रे शरीर आराम करुथाए एवं मांसपेशी गुड़िक अस्थायी भावे निष्क्रिय रही थाए। जदि समय हठात निद भांगी जाए ताहले मस्तिष्क शरीर को संपूर्ण नियंत्रण करि पारे नाही। फल निद्रा पक्षाघात हुए। यथा संभव मानसिक चाप कमाइबाकू चेष्टा करंतु। गभीर निश्वास नेबा, ध्यान, योग द्वारा चाप कम करा जाई परिबो। यह स्लीप पैरालिसिस रोकिबारे सहायक हेबो। सेहीपरि पिठीपटे शोइबा द्वारा यह पक्षाघात आशंका बढ़ी थाए। तेणु कड़ लेउटाई शोइबाकू चेष्टा करंतु। ब्यूरो रिपोर्ट, एटीवी ओडिशा लाइव।